यह किसान रोज की तरह सुबह सूरज निकलने से पहले खेत की ओर चला जाता है और वहां से ताजी सब्जियां तोड़कर उन्हें टोकरी में भर लेता है और बैलगाड़ी पर रखकर उन्हें बेचने के लिए बाजार की तरफ चल पड़ता है। तभी रास्ते में अचानक उसे बहुत ज्यादा भीड़ नजर आती है। किसान आगे बढ़कर देखता है तो पाता है कि ट्रैक्टर का टायर एक बड़े गड्ढे में बुरी तरह फंसा हुआ है। गांव के लोग उसे निकालने की कोशिश कर रहे होते, पर ट्रैक्टर हिलता तक नहीं है। तभी किसान सबको कहता है, पीछे हटो। किसान अपनी पूरी ताकत लगा देता है, उस ट्रैक्टर के टायर को अपने कंधे से उठाकर बाहर निकाल देता है। सभी लोग किसान की शक्ति देखकर दंग रह जाते। ट्रैक्टर का मालिक किसान का धन्यवाद करता है, मगर आपने अभी तक इस जिंदा दिल किसान के लिए लाइक और सब्सक्राइब नहीं